बस एक चुटकी माँ है, आपके हाइड्रेशन को संतुलित करता है। बहुत ज्यादा मैं सब कुछ बर्बाद कर देता हूँ। खुराक का सम्मान करें वरना अंजाम भुगतना होगा। गर्म पानी पीने से आंतों को आराम मिलता है और रक्त संचार बेहतर होता है। मैं आपके गले को शांत करता हूँ और जलन से लड़ता हूँ। गर्म पानी के साथ मिलकर मैं राहत को रस्म में बदल देता हूँ। सूखी खांसी का कोई मौका नहीं है। मैं दिखने में साधारण हूँ, लेकिन मैं आपके शरीर को ठीक से जगाता हूँ। मैं पाचन को बढ़ावा देता हूँ, विषाक्त पदार्थों को बाहर निकलता। मुझे जोड़ें और जादू बढ़ता देखें। मैं विटामिन सी बढ़ाता हूँ और आपके चयापचय को किक स्टार्ट करता हूँ। सादा पानी शांत है, मैं अपग्रेड हूँ।